Indian men's hockey team captain Manpreet Singh's fiancée Illi Saddique have been seeing each other since 2012 and are set to tie the knot on November 29. Manpreet's mother told NNIS Sports in an exclusive chat that preparations were on for the wedding but rest would depend on the circumstances. His fiancée said in a media interview that an Olympic hockey medal next year would be the perfect start to their married life. Malaysian Illi Saddique is confident Manpreet and his team were on track to make India proud in Tokyo. Saddique, a lawyer by profession, first met Manpreet Singh when he was captaining the junior Indian hockey team at the Sultan of Johor Cup in Malaysia in 2012. Illi's mother, Masita, used to play hockey for the Malaysian army, and now with Manpreet, she shares a special love affair with the sport. ਅਸੀਂ ਉਹਦਾ ਵਿਆਹ 29 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ 29 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਉਹਦਾ ਵਿਆਹ ਮਤਲਬ ਕਰਨ ਨੂੰ ਸੋਚਿਆ ਵਾ। अजे डेट फिक्स की जरूर है पर लॉकडाउन देख के वो हिसाब के नाल फिर करांगे। एक लड़की भी बाहर है, वो ब्रदर भी बाहर है तो बाकी लॉकडाउन भी है। लड़की वकील है, बिजनेस वकील है तो असी जल्दी मतलब करना चाहते हैं तो हूँ लॉकडाउन करके फिर इस करके असी लेट हो गए हैं तो लॉकडाउन खुल जाऊगा तो फिर असी जरूर करांगे। हाँ जी, यह है कि मनप्रीत के ब्याह की असी तैयारी कर रहे हैं तो लॉकडाउन दे करके आ कि हुण लॉकडाउन खुलेगा तो बाहर ही फ्लाइटा चलनिया तो कि मेरी दरानी आऊगी तो फिर ही मैरिज होगी तो इस करके प्लैनिंग पूरी चल रही है बट वेट आ कि लॉकडाउन खुले तो फिर ब्याह का कुछ। ये मलेशिया के रहने वाले ने, उत्थे दे जंप वाले आ। असी वधिया देखते उन्होंने क्योंकि लड़की बहुत सुशील सुभाव की है, बहुत चंगी आ, बहुत घरेलू आ ते बहुत ज़्यादा संस्कारी आ ते वह सानू वैसे इदा लगता ही नहीं गा भी जां वो बाहरली आ जां इधरली आ। सानू इदा लगती है भी इंडिया नहीं है। वो उन्होंने मलेशिया मैच खेडन गए थे, उत्थे 2012 दे विच इन्हां दी गलबात हुई सी ते उस तो बाद फिर असी 16 दे विच इन्हां दी एंगेजमेंट कर दित्ती सी। देखो इत्थे परमात्मा नूं ही पता हुण जे ते करोना हट जाऊगी तो फिर कर लवेंगे, नहीं तो फिर जो गौरमेंट ने ला कढ़िया 30 बंदियां दे नाल उहदे नाल फिर कर लवेंगे तो असी करना जरूर है। इरकां दे साल दे विच